इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है क्योंकि मैं आपको कुछ माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स बताने वाला हूँ जो कि आपको शायद नहीं पता हुआ। सो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है। सो लेट्स बिगिन। नंबर 1, मीनिंग ऑफ यूनिक नंबर्स दैट्स रैंडमली शोज ऑन योर टीवी स्क्रीन। कोई भी लाइव मैच या फिर कोई भी प्रोग्राम चलाने के दौरान आपने ये रैंडम नंबर्स अपने टीवी स्क्रीन पे तो देखा ही होगा, पर क्या आपको पता है इसका मतलब क्या है? मतलब ये आता क्यों है? एक्चुअली ये रैंडम नंबर्स सबका टीवी में है, या मैं कहूँ सबका सेट टॉप बॉक्स के लिए अलग अलग बनाया जाता है और इस नंबर की मदद से कोई भी आपके घर तक भी पहुंच सकता है। ये नंबर इसलिए दिया जाता है ताकि कोई भी इंसान कोई टीवी पे दिखाने वाले लाइव प्रोग्राम को रिकॉर्ड करके या फिर लाइव स्ट्रीम करके सोशल मीडिया में पोस्ट ना करे, क्योंकि सोशल मीडिया में लाइव स्ट्रीम या अपलोड करने से उस टीवी पे दिखाने वाले लाइव शो या लाइव प्रोग्राम को बहुत पैसा का नुकसान हो जाएगा या लॉस हो जाएगा। इसलिए ये नंबर दिखाया जाता है ताकि लाइव स्ट्रीम करने वाले का पता चल सके जो किसने लाइव स्ट्रीम किया और बाद में उसके ऊपर एक्शन ले सके। नंबर 2, व्हाट मेक्स द साउंड व्हेन वी क्रैक आवर नेकल्स। मतलब हम लोग अपनी उंगली को ऐसे फोड़ते हैं ना, तो ऐसे फोड़ते समय एक आवाज़ आती है, तो वो आवाज़ क्यों आती है? तो बहुत लोग सोचते हैं कि उंगली फोड़ते समय जो आवाज़ आती है वो हड्डियों के घर्षण की वजह से होता है, पर ऐसा नहीं है। एक्चुअली में हमारे उंगलियों के जॉइंट के चार पास में एक सैनिवियल फ्लूइड नाम का एक प्रकार का फ्लूइड होता है। फ्लूइड मतलब तरल पदार्थ। तो हम लोग जब उंगलियों फोड़ते हैं ना, तब ये फ्लूइड में एक वैक्यूम और बबल क्रिएट होता है और साथ ही साथ फूट भी जाता है। यही वैक्यूम और बबल के फूटने की आवाज़ हम लोगों को सुनाई देती है। यही है मेन कारण उंगलियों से आवाज़ आने का। नंबर 3, वाई क्लॉक रोटेट इन क्लॉकवाइज। घड़ी जिस दिशा में घूमती है उसे हम लोग क्लॉकवाइज कहते हैं और क्लॉकवाइज के उल्टे दिशा को एंटी क्लॉकवाइज कहते हैं। पर सब घड़ी क्लॉकवाइज ही क्यों घूमती है? मतलब एंटी क्लॉकवाइज क्यों नहीं घूमती? वेल, चलिए जानते हैं। तो मैं आपको बता दूं, घड़ी सबसे पहले यूरोप में आविष्कार किया गया था। एक्चुअली घड़ी क्लॉकवाइज घूमने का जो मेन कारण है वो है यूरोप जो है वो वर्ल्ड मैप का उत्तर गोलार्ध में लोकेटेड है और सूरज यूरोप में दक्षिण में थोड़ा सा हिला रहता है। इसकी वजह से सभी चीज़ का जो परछाई है ना, वो सूरज की वजह से दाएं तरफ घूरती है। और पहले के जो सन क्लॉक थे ना, वो भी दाएं तरफ ही घूमती थी। इसलिए मैकेनिकल घड़ी बनाते समय भी यही डायरेक्शन को यूज़ किया गया, मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन को ही यूज़ किया गया। तो उम्मीद है अब आप समझ गए होंगे, और वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।